पाटन के महाराज की गाड़ी है हर्षद भाई। सिंगल पीस है पूरे इंडिया में और अंदर 1200 सीसी का इंजन है। डार्लिंग, अभी मेरा टाइम चल रहा है। तुम्हारे महाराजा की गाड़ी नहीं, उनका महल भी खरीद सकते हैं। हर्षद भाई, मैं आपके लिए कुछ और दे। कितने की है? 45 का। तुमने कुछ एडवांस लिया है? लिया नहीं, दिया है जुबान। तो गाड़ी दुबई से सीधी मेरे घर पे आई, 55 लाख दूंगा। 45 गाड़ी के और 10 तुम्हारी दुआ। लेकिन तू शायद भूल रहा है कि बचपन में शांतिलाल मैंने जब तेरी कुंडली दिखाई थी ना, तो पंडित ने बोला था कि तेरी धन राशि पे शनि बहुत भारी है भाई। जब जेब में मनी हो ना, तो कुंडली में शनि होने से कोई फर्क नहीं पड़ता। ये मेरी एस्ट्रोलॉजी।